दोस्तों इसमें अब विंडो इंस्टॉल हो चुकी है। अभी मैं आपको इसकी प्रॉपर्टीज़ चेक करवाता हूँ। तो हम माई कंप्यूटर में आते हैं तो आप ये देखिए कि इसकी सी ड्राइव जो है वो 2 TB की हो चुकी है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। तो आज की वीडियो में हमने जो कल NVMe को हम लोगों ने आपके साथ शो किया था, आज हम उसको इस PC के अंदर आपको लगा के दिखाएंगे और इसको हम दिखाएंगे आपको इसमें कि यह इंस्टॉल कैसे होती है, इंस्टॉल होने के बाद इसमें विंडो कैसे होती है। तो ये सारे का सारा प्रोसीजर है आज की इस वीडियो का। सो लेट्स कंटिन्यू। दोस्तों मैंने पीसी को जो है अनप्लग कर लिया है। अब इसके बाद हम सबसे पहले क्या करेंगे कि इसके पेज को करेंगे ओपन। और ये थर्मल टेक की केसिंग है जो कि टोटली ग्लास पे बनी हुई है। तो मैंने इसको उठा के बड़ी केयरफुली तरीके से इसको मैंने यहाँ पे रख दिया ताकि ये मतलब गिरे ना। तो इसको बहुत केयरफुल तरीके से हम रखेंगे। तो मैंने इसको फ़िलहाल यहाँ पे रखता हूँ मैं इसको, क्योंकि टोटली ग्लास है तो ये गिर ना जाए। तो मैंने इसलिए इसको यहाँ पे रख दिया। अभी इस पीसी में आप देखते हैं कि जोटा का ऑलरेडी कार्ड लगा हुआ है, ग्राफिक कार्ड है इसके अंदर, और ऑलरेडी इसके अंदर एक NVMe लगी हुई है हमारी। तो हमने ये NVMe को निकालना है और इसकी जगह पे दूसरी NVMe को प्लेस करना है। तो मैं स्क्रू ड्राइवर देता हूँ। ये मेरे पास एक अदद स्क्रू ड्राइवर है और मैं इस NVMe को यहाँ से ओपन करूँगा जो कि ये ऑलरेडी लगी हुई है। तो इस NVMe के पेज को हम क्लोज कर लेते हैं और ये NVMe हमारी आप देखेंगे इसका मैंने पेज उतार दिया है। और पेज उतारने के बाद अब मैं इस NVMe को इस ड्राइव में से आराम से पीछे को खींच लूँगा। तो ये है मेरे पास HP की 500 GB की NVMe जो मैंने यहाँ पे रख दी है। और ये है मेरे पास हमारी न्यू सैमसंग की 2 TB की 2000 GB की NVMe। तो अब मैं इस NVMe को इस PC में इंस्टॉल करूँगा। तो इंस्टॉल करने के लिए हमने सबसे पहले देखना है कि इसमें ये जो कट है, ये कट हम लोगों ने इसके मेन होल्डर में लगाना है जो कि यहाँ पे है। तो मैं इसको इस पे अभी इंसर्ट करता हूँ। तो मैं इसको इंसर्ट करता हूँ। तो आप ये देखिएगा, इसको मैंने ऐसे पकड़ा और मैंने इसको ऐसे पकड़ के यहाँ पे बहुत पोलाइटली तरीके से यहाँ पे इंसर्ट कर दिया इस तरह से कि ये बैठ चुका है NVMe। अब मैं यहाँ से पेज को उठाऊँगा, ये जो मेरा पेज है, और मैं इस पेज को इसके ऊपर कनेक्ट कर लूँगा। तो मैं इसको कनेक्ट करने के बाद आपसे मिलता हूँ। दोस्तों NVMe को मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है। इसको मैंने रैप अप कर दिया है, इसके अंदर पेज भी लगा दिया है। और अब हम PC को बंद करते हैं। बंद करके इसमें केबल अटैच करते हैं। केबल अटैच करने के बाद मैं आपको इसमें विंडो करके इसको चला के दिखाऊँगा। दोस्तों सिस्टम अपनी जगह पे लग चुका है। अब ये मेरे पास में एक 128 GB की USB है किंगस्टन की, जिसमें मैंने विंडो इंस्टॉल किया। अब विंडो को लगाने के लिए हम इसको सबसे पहले PC में इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट हमने इसको कर दिया। देन हम PC को ऑन करेंगे। PC ऑन हो चुका है, कीबोर्ड आपके सामने है। हम F8 प्रेस करेंगे, F8। तो हमारे पास अभी डिस्प्ले नहीं आया फ़िलहाल। अभी डिस्प्ले आ जाता है तो F8 से हम माउंट कर लेंगे। डिस्प्ले आ चुका है, हम F8 प्रेस करते हैं। हमारे पास ये पूरा पैटर्न आ चुका है। तो हम यहाँ से अपनी 2 TB की आप देख रहे हैं कि आ चुकी है ड्राइव। तो हम किंगस्टन की USB से इसको माउंट करेंगे। और मैंने इसको माउंट कर दिया है। अब इसमें जो है विंडो में जो हम लोगों ने विंडो की हुई थी इसके अंदर USB के अंदर, उस विंडो को हम अभी PC में इंस्टॉल करेंगे। तो आपको पूरा इसका सेटअप दिखाता हूँ मैं, इंस्टॉलेशन का भी। तो ये मेरे पास सारा सेटअप आ चुका है। मैं इसको नेक्स्ट कर लूँगा फर्स्ट टाइम में जैसे होता है। इसको मैंने नेक्स्ट कर दिया, इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर दिया। विंडो का सेटअप आ चुका है सामने।
और उसके बाद मुझे कौन सी विंडो करनी है, मुझे विंडो 10 प्रो करनी है। मैंने प्रो पे क्लिक किया, मैंने नेक्स्ट क्लिक कर दिया और देन मैंने इसको यहाँ से एक्सेप्ट करके यहाँ से मैं इसको नेक्स्ट कर दिया और मैंने इसको कस्टम इंस्टॉलेशन पे कर दिया। और मेरे पास है 2 TB की NVMe और वो आ रही है मेरे पास ये ड्राइव 3 के नाम से। आप देख रही हैं 1.8 पॉइंट समथिंग GB है ये। बाकी मेरे पास जो दूसरी ड्राइव्स हैं ये वो हैं। मैं इसको यहाँ से न्यू करूँगा, अप्लाई कर दूँगा, ओके करूँगा और देन ये पार्टीशन क्रिएट हो चुकी है 2 TB की इसमें। और मैंने इसको यहाँ से नेक्स्ट पे इंस्टॉल कर दूँगा तो अभी विंडोज़ इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुकी है। अब जैसे ये विंडोज़ इंस्टॉलेशन कंप्लीट होती है तो देन उसके बाद मैं आपसे मिलता हूँ आगे। दोस्तों इसमें अब विंडो इंस्टॉल हो चुकी है। अभी मैं आपको इसकी प्रॉपर्टीज़ चेक करवाता हूँ। तो हम माई कंप्यूटर में आते हैं तो आप ये देखिए कि इसकी सी ड्राइव जो है वो 2 TB की हो चुकी है ऑलरेडी। बाकी भी इसमें जितनी भी ड्राइव्स हैं वो 2 TB की हैं और ये मिल मिला के 10,000 GB का इस टाइम स्टोरेज है। 2 TB ये है, 2 TB ये है, 2 TB ये है, इस तरह कर आगे 10,000 GB तक बन रहा है। तो ये था आज का वीडियो। आपको कैसा लगा मुझे बताइएगा, कमेंट करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा फॉर टेक जर्नी को। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।